यहाँ पर तुलसी पौध वितरण हो रहा है। यहाँ थैलियों में भरी हुई है और यहाँ पर अभी और तरह की देख लो आप, कितनी तरह की ये वनौषधियाँ उगी हुई है। और इस तुलसी को लोग कहते हैं ये यहाँ पर खूब सारी पनीरी उगाते हैं इस प्रकार, ये जगह जगह ये देखो ये, तो इसको उखाड़ कर फिर थैलियों में भरते हैं। प्रकार ये कार्यक्रम हमारा चलता है। और संसार के सबसे बड़े ऊंचे आपको पीपल मिलेंगे, सबसे बड़े ऊंचे संसार के जोड़ा। और पास में खेजड़ी का, आंवला का, अर्जुन का, ये गुंदे का, मोगरा, केला, इस प्रकार जहाँ नज़र डालोगे आपको नए पौधे ही मिलेंगे। ये है यहाँ की विशेषता।